Hi everyone, in this video I'm going to discuss about the heart sound, which is the chapter number 89 of the Sambulingam physiology. So yeah, let's get started about the heart sound. What we are going to study in this chapter is different heart sounds and importance of heart sounds. Then we will discuss about the description of the first, second, third and fourth heart sound. After which we are going to just discuss about the methods of study of heart sounds, which are by the stethoscope, by microphone, and by the phonocardiogram. So starting with the different heart sound, what we have. Heart sounds is the sounds produced for mechanical activities of the heart during each cardiac cycle. मेरी previous video में आपने देखा होगा about in which I discussed about the cardiac cycle. So आप देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी. तो यहाँ पर ये है कि जब भी कार्डियक साइकिल होती है तो उसमें जो भी हार्ट बीट्स होती हैं वो हमें सुनाई देती हैं एज अ हार्ट साउंड प्रोड्यूस्ड बाय देम. So flow of there are three reasons for this heart sound production: flow of blood through cardiac chambers, contraction of cardiac muscle, and pressure of the valves of the heart. अब आप ये भी देखो कि flow of the blood through cardiac chambers की वजह से तीन का क्या लिखा है, मैंने चार या एक या दो क्या लिखा है, तो ये डिनोट करते हैं कि जो थर्ड हार्ट साउंड है वो हमारी फर्स्ट मतलब फ्लो ऑफ ब्लड की वजह से आती है. Fourth heart sound आती है because of the contraction of the cardiac muscle, and the first and the second heart sound are reduced by the closure of the valves of the heart. So yeah, memorizing all these 3 points are very important. कि फर्स्ट थर्ड साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है. जो भी हमारा फर्स्ट एंड सेकंड है इसको हम लोग लब और डब भी कहते हैं, विच वी विल डिस्कस. इज बाय द क्लोजर ऑफ द valves of the heart, and third sound is produced by the flow of the blood to cardiac chambers, and fourth heart sound is by the contraction of the cardiac muscles. And going to the next is a different heart sound. जैसे मैंने पहले ही बताया कि फर्स्ट हार्ट साउंड लब है, सेकेंड हार्ट साउंड डब है. ठीक है, इसको ऐसे एक जनरल टर्मिनोलॉजी में कहते हैं. फिर उसके बाद आता है हमारा व्हाट द कॉजेज ऑफ द हार्ट साउंड प्रोडक्शन. S1 यानी कि साउंड नंबर 1 इज ड्यू टू क्लोजर ऑफ द AV valves ड्यूरिंग आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन. हमने कार्डियक साइकिल में डिस्कस किया था व्हाट इज आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, रैपिड फिलिंग क्या है, स्लो फिलिंग क्या है. अगर आप नहीं जानते देन प्लीज वॉच माय वीडियो. So S2 is due to closure of FL valves, semilunar valves due to isovolumetric contraction, relaxation. See the point to be noticed is यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हुआ है और S2 हो रहा है आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन की वजह से. S3 occurs due to rapid ventricular filling, and S4 heart during the arterial systole. जैसे मैंने पहले यहाँ पर कहा था कि जो फोर्थ हार्ट साउंड है वो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द कार्डियक मसल्स की वजह से है. तो यहाँ पर हम देख भी सकते हैं कि आर्ट्रियल सिस्टोल जो है उनका आर्ट्रियल यानी कि एट्रियम उसका सिस्टोल हो रहा है, नहीं क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है. तो या इनके हार्ट साउंड की जो क्वालिटी है, जो ड्यूरेशन है, उसके बारे में देख लेते हैं. कि जो फर्स्ट हार्ट साउंड है वो लो पिच का है और बट सॉफ्ट है बट लॉन्ग है. लो पिच है, सॉफ्ट है बट लॉन्ग है, एंड ड्यूरेशन इज 0.17 seconds मैक्सिमम. सेकेंड हार्ट साउंड इज शॉर्ट, शार्प एंड हाई पिच लाइक डब. ओके, so duration is 0.102 0.14 sec. Now एक चीज़ यहाँ पर आप ध्यान दें कि जो फोर्थ हार्ट साउंड है दिस इज कम्प्लीटली इनऑडिबल. इसको सिर्फ फोनोकार्डियोग्राम से ही सुना जा सकता है. वी विल डिस्कस इट इन आवर दिस वीडियो. ओके, सो कमिंग टू द नेक्स्ट, जैसे हम लिख सकते बिकम्स ऑडिबल ओनली इन पैथोलॉजिकल कंडीशन. जैसे कि मैंने कहा था कि इसको पढ़ा जा सकता है बट ओनली बाय द फोनोकार्डियोग्राम. ओके, सो नेक्स्ट इज मेथड्स ऑफ स्टडी ऑफ हार्ट साउंड. में तीन मेथड हमारे पास हैं. फर्स्ट इज द स्टेथो, सेकेंड इज द माइक्रोफोन, एंड थर्ड इज द फोनोकार्डियोग्राम. रिमेंबर हम यहाँ पे हार्ट साउंड्स की बात कर रहे हैं. ECG की बात हम यहाँ इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि ECG इज यूज टू मेजर दी कार्डियक साइकिल की जो भी मूवमेंट्स होती हैं उसको मेजर करने के लिए ECG होता है, बट नॉट दी हार्ट साउंड. एक ऐसे जनरली मैंने कह दिया कि किस लिए ECG यूज़ होता है और हम इसका यूज़ क्यों कर रहे हैं, फॉर जस्ट डिफ्रेंशिएशन काइंड. सो
यहाँ पर हम देखते हैं स्टेथोस्कोप से दो ही हार्ट साउंड हम मेजर कर सकते हैं। जैसे मैंने पहले ही लिखा है यहाँ पर कि स्टेथोस्कोप से फर्स्ट एंड सेकंड, माइक्रोफोन से फर्स्ट सेकंड थर्ड हार्ट साउंड सुने जा सकते हैं, जबकि फोनोकार्डियोग्राम से सारे साउंड सुने जा सकते हैं, लेकिन फोर्थ हार्ट साउंड को तभी सुना जा सकता है जब कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन हो। सो या एओर्टिक एरिया, पल्मोनरी एरिया, ट्राइकस्पिड एरिया एंड मिट्रल एरिया, जैसे यहाँ पर आपको सामने सामने दिख रहा है। अब मैं ये बता दूँ कि जो मिट्रल एरिया है, तो मिट्रल एरिया ही बाइकस्पिड एरिया जिसको हम लोग कहते हैं, तो ये यहाँ पे कहाँ पे फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, ठीक है। तो इससे कौन सी हार्ट साउंड आएगी ये जान लीजिए। यहाँ पर एक मैंने ट्रिक, आप जो भी समझे, तो ऑस्कल्टेटरी एरिया को याद करने के लिए एप टू मैन यानी कि जो हमारा अब ए पी, अब ए पी टी, ठीक है, और एक की एम। सो एप टू मैन दैट मीन्स ए से ऑर्टिक, पल्मोनरी, टी से ट्राइकस्पिड एंड एम से मिट्रल, ये चार ऑस्कल्टेटरी एरियाज होते हैं। इसके लिए एप टू मैन आप याद रखें। और इससे फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड भी सुने जा सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम फोनोकार्डियोग्राम की। तो फोनोकार्डियोग्राफी इज अ टेक्निक यूज टू रिकॉर्ड द हार्ट साउंड। फोनोकार्डियोग्राम इज द ग्राफिकल रिकॉर्ड ऑफ द हार्ट साउंड। इट इज डन बाय प्लेसिंग इलेक्ट्रॉनिक साउंड ट्रांसड्यूसर ऑफ द चेस्ट। चेस्ट के ऊपर हम एक साउंड ट्रांसड्यूसर रखते हैं जिसकी मदद से हमें जो है एक ग्राफिकल रिकॉर्ड मिलता है हमें हार्ट साउंड का, ठीक है। सो जो मैंने ट्रिक बताई थी एप टू मैन, वही इस पूरे वीडियो में बहुत इम्पॉर्टेंट है, बिकॉज ऑस्कल्टेटरी एरियाज पूछे जाते हैं। सो या थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड आई विल कंटिन्यू दिस विद द ECG. So please subscribe my channel, and if you want me to make more such videos, any doubt, then please ask in the comment section. Thank you.